हेलो फ्रेंड्स, रियासत आउटलेट पर आज हम आपके लिए लेके आए हैं कफ एंड कोल्ड, जो कि एक आयुर्वेदिक तरीके से बनाई गई दवाई है। यह दवाई पुराने से पुराना खांसी, जुकाम, नज़ला और कफ को जड़ से ख़त्म करती है। और यह आज एक हमारा बल्क ऑर्डर है, जो कि हमें पुणे से मिला है। और जिन भैया ने हमें ये ऑर्डर दिया है वो एक मेडिसिन शॉप चलाते हैं। और भैया ने हमारे ऊपर इतना अच्छा ट्रस्ट किया है कि भैया ने हमारे को आज बल्क ऑर्डर दिया। भैया का बहुत बहुत थैंक यू।